देखिए अभी हम अली से पूछेंगे, जो भी चीज पूछेंगे उसमें अभी हाँ ना करेंगे। इनकी मतलब की चीज होती है तो हाँ करते हैं। अली, बाबू कल हम दिल्ली जाएंगे, तुम्हारे लिए वहां से बिल्ली लेके आएंगे, बताओ लेके आएंगे बाबू बिल्ली? तुम नहीं बोल रहे हो ना, तुम सोच लो बिल्ली आ जाएगी तो हमको प्यार करना कम कर देंगे, है ना? तभी बोल नहीं ले तुम, बोलो। देखो कैसे बैठते हुए चुप्पे से ना, तुम्हारी बिल्ली लेके ना आएगा, बताओ। तुम बहुत बदतमीज हो गए, तो को बोलते नहीं ना, होशियार भी बहुत हो ना।